صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على الرسول الثقلين، محبوب رب المشرقين المغربين، جد الحسن والحسين، أبو القاسم محمد. وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتینا کل کوثر. صلوات پڑھے محمد. عزاداران شہزادی کونین، محفل مصطفیٰ کی یہ پہلی مجلس، یہ خمسہ پورا اس مظلوم بی بی سے منسوب ہے کہ جو ایک مرکز تھی اسلام کے لیے. بہت امپورٹنٹ ڈیز کا آغاز ہوا یہ. پانچ دن کی ٹاپک سیرت زہرا پہلے، اور سیرت زہرا رسول کے بعد، وہ جو 75 ڈیز آپ زندہ رہیں، اس میں فاطمہ کی سیرت کیا تھی. آج فرسٹ مجلس ہے، ایک انٹروڈکشن ہوگا. یہ پانچ دن کی ٹاپک بھی نہیں ہے کہ لائف آف بی بی فاطمہ. ہم صرف مصائب کے حد تک دیکھ جانتے بی بی کے بارے میں، کہ بی بی پہ بہت مصائب گزرے، اینڈ اٹس اے فیکٹ. جو مصائب بی بی پہ گزرے، جو مصیبت آئی مادر حسین پر، وہ کسی پہ نہیں آئی. وہ ایک الگ پہلو ہے، ایک الگ حصہ ہے، ایک الگ پارٹ ہے. لیکن لائف آف بی بی زہرا، صرف 18 ایئرس کی آپ کی زندگی ہے ٹوٹل، لیکن ایک سینٹر پوائنٹ بن کر آپ نے اپنی زندگی کو گزارا. ایک ایک سیکنڈ جو فاطمہ کی زندگی کا گزرا، وہ اسلام کے لیے گزرا. اگر آج بی بی کی زندگی کے کچھ حصے خالی، کچھ حصے بول رہا میں، ہم اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں، تو ہمارے گھر کے، ہماری سوسائٹی کے، ہمارے سماج کے، ہماری لائف کے سارے ایشوز دور ہو جائیں. صرف کچھ حصہ بھی اگر لیتے ہیں، یوتھ کے لیے بہت اچھا پیغام ہے، لڑکے لڑکیوں کے لیے، کہ فاطمہ کی زندگی کیا ہے، فاطمہ کی لائف کیا ہے. ہم اندازہ ہی نہیں لگا رہے، ہم ایک روٹین سے اپنی لائف کو گزار رہے ہیں. ہر سال یہ دن آتے، ہر سال ہم جمع ہوتے، مجلس کرتے، اور یہ دن چلے جاتے. امپورٹنس آف بی بی فاطمہ کو سمجھو. عورتوں کے لیے بھی وہی پیغام کہ جو آج ڈے ٹو ڈے لائف کے جو ایشوز ہیں، ان سارے ایشوز کو فاطمہ نے اس پہ بات کی ہے. زندگی کا، لائف کا کوئی پہلو، کوئی حصہ بی بی نے نہیں چھوڑا. ولادت سے لے کے شہادت تک، تھوڑا سا میں ایک سکیچ کھینچ رہا پہلی مجلس ہے بول کے، کل سے ڈیٹیل میں جاؤں گا. جیسے میں نے کہا، دو پارٹ ہیں، ایک فاطمہ کی زندگی، پلیز غور سے سننا، ایک لائف رسول اللہ کے ساتھ گزاری، ایک آپ کی لائف جو ہے بی بی کہ اللہ کے رسول کے ساتھ تھی، اور ایک لائف رسول کے بعد کی تھی، کہ رسول کے بعد آپ کا کنٹریبیوشن کیا ہے ٹوورڈز اسلام. وہ 75 ڈیز ہے یا 90 ڈیز ہے، میکس 90 ڈیز ہے اللہ کے رسول کے بعد جو آپ کی زندگی تھی، وہ بھی اتنی امپورٹنٹ تھی بعد رسول فاطمہ کی زندگی، کہ اگر اس وقت بی بی زہرا گھر میں بیٹھ جاتی، ایک خاتون کے لحاظ سے گھر میں بیٹھ جاتی، تو آج
इस्लाम के कई इश्यूज उन पर पर्दा आ जाता, छुप जाती, लेकिन फातिमा ने वो 75 डेज में वो काम किया। वो आपका हिस्सा इंशाल्लाह उसमें आपके डीड, उसमें फिदक के बारे में भी आएगा, उनका वो सरमन आएगा जो फातिमा का सरमन है। मेरी ख्वाहिश है उस सरमन के बारे में अगर आप गूगल करो तो वो सरमन आपको नेट पे मिल जाएगा। हर लड़का लड़की को पढ़ना चाहिए वो सरमन। हम सुनते हैं खाली ना, हम पढ़ते नहीं, लेकिन आपके टेलीफोन्स में है वो सरमन, आप वो निकालो और पढ़ो। दो सरमन हमेशा याद रखो, मैं यूथ को बोल रहा हूँ, हर लड़के को, हर लड़के कहीं, मैं इस साल मैंने हर जगह बोला ये बात, बॉम्बे में आज पहली दफा बोल रहा हूँ, दो सरमन हमेशा, दो खुतबे, उसको बार बार पढ़ना चाहिए। एक गदीर का रसूल अल्लाह का सरमन, एक फातिमा का दरबार का सरमन, कि बीबी ने क्या चीज, क्या इस्लाम, जैसे बाबा ने इस्लाम को पेश किया था एक एक सरमन में कंप्लीट, उसी तरह फातिमा ने कई इश्यूज को वो एक सरमन में खत्म किया। किस अंदाज से खत्म किया, क्या हम तस्वुर भी नहीं कर सकते कि इंजर्ड होने के बाद फातिमा इस अंदाज से बात कर रही थी। और आज अफसोस से कह रहा कि हम इतना बीवी की लाइफ को छुपाया गया, सिर्फ फातिमा की लाइफ को नहीं, उनकी मां की लाइफ को भी छुपाया गया। आजादारी ये अय्याम फातिमी जो है, ये जो शुरू हुए 13 से शुरू होंगे, 3 जमात सानी तक जाएंगे, 28 सफर 28 सफर से 13 जमादिल अव्वल तक, ये 75 डेज हो रहे, और 3 जमात सानी को 90 डेज। ये जो 90 डेज और 75 डेज है, ये एक नॉर्मल लेडी अगर होती, नॉर्मल, प्लीज जुमले मेरे गौर से सुनो, नॉर्मल लेडी होती तो घर से हिल नहीं सकती थी, इतनी जबरदस्त इंजर्ड हुई थी फातिमा। एक नॉर्मल खातून होती तो घर से नहीं निकल सकती थी, लेकिन इतनी तकलीफ के बाद उन्होंने इस्लाम को वो प्रोपोगेट किया, इस्लाम को ऐसे बचाया। दोस्तों आज हर चीज हमारे पास है, हम कोई इंजर्ड नहीं, हर फैसिलिटी आज हमारे पास है। आज का यूथ तो बोल ही नहीं सकता कि मैं क्या करूं, मेरे पास कोई टूल्स नहीं है। आज सबसे बड़ी चीज जो है ना, हम ये बोलते हैं कि मेरे पास टूल्स क्या है, मैं व्हाट कैन आई डू इन बॉम्बे, व्हाट कैन आई डू इन बॉम्बे, मैं क्या कर सकता, मेरे पास टाइम ही नहीं है। अपने लिए हमारे पास टाइम है, इस्लाम के लिए टाइम नहीं। फातिमा की जिंदगी का पहला हिस्सा इंजर्ड होने के बाद इस्लाम के लिए उन्होंने काम किया, विलायत अली के लिए काम किया, मौला अली की विलायत को दुनिया के सामने पेश किया। आज हम क्या कर रहे हैं, व्हाट आर वी डूइंग, हम अपनी लाइफ में। अरे और वो दुआएं बताऊंगा, वो बीबी किसे, कि बीबी फातिमा का वास्ता क्या है। मिंबर से बोल रहा 4 दिन हूं अभी बॉम्बे में, इंशाल्लाह ये सबसे बड़ा, अगर फातिमा से, तो इफ यू गेट क्लोज, इफ यू जस्ट गेट क्लोज टू योर बीबी जहरा, तुम यकीन करो मेरी बात पे कि कोई दुआ ऐसी नहीं है जो बीबी जहरा का कोई वास्ता दे और उसकी दुआ रद्द हो जाए। सिर्फ जिंदगी में नहीं है दोस्तों, ये नहीं कि आप लाइफ में जिंदा है या बीबी का वास्ता दे रहे, मरने के बाद भी फातिमा का वास्ता इतना बड़ा वास्ता है। अब बात आइए, देख 2 मिनट का वाकया सुन ले। बहुत बड़े गालिब दीन शेख मुर्तजा, वो इस वाकये को लिखते हैं अपनी किताब में कि ईरान में, गौर से सुनना कि वास्ता क्या है फातिमा का। पहले इब्तदाई में मैं बता दूं तो आपको इंपॉर्टेंस मालूम होगी कि जो आप यहां मजलिस में बैठे हुए, जो आजादारी कर रहे हैं, ये कितना बड़ा ऑनर मिला कि हम बीबी जहरा की आजादारी में शरीक हो। शेख मुर्तजा लिखते, ईरान में एक फैमिली थी, 2 भाई थे, ज्यारत को जा रहे थे, रास्ते में एक बहुत नेक था, एक वाजिबात को छोड़ के जिंदगी गुजारता था, गुनाहगार था, एक सीरत जहरा पे अमल करता है, इमाम अली की सीरत पे, सिर्फ बोलता नहीं, जबान से नहीं करता, उसका हर एक्शन बताता कि ये इमाम अली का शिया है। और दूसरा जो था बिल्कुल नॉर्मल, जैसे आज
मैं जनरल बात कर रहा, बुरा नहीं मानना, जैसे आज हमारी लाइफ, तो वी डोंट केयर, कोई भी मसला हम उसको इजी लेते। और दूसरा गुनाहगार था, वाजिबात को तर्क करना, वाजिबात पे पूरे अमल नहीं करना। अब मैं डिटेल में नहीं जाता, ये दोनों ज्यारत पे जा रहे थे गरीब इमाम की, रास्ते में जो गुनाहगार था उसका इंतकाल हो गया, तबीयत खराब हुई, इंतकाल हो गया, कार्डियक अरेस्ट हुआ और मर गया। उस लोग कफन हुआ, कफन होने के बाद ईरान में मासूमीन के आपने भी देखा करबला मौला, अल्लाह हमको ज्यारत नसीब करे इंशाल्लाह। नजफ अशरफ में सबसे ज्यादा जो मैयतें आती हैं वो नजफ अशरफ में आती, करबला मौला में नहीं आती उतनी, काजमैन में सामेरे में उतनी नहीं आती। ये भी एक अजीब ऑनर है कि नजफ अशरफ में सबसे ज्यादा आती, वहां तो क्यों लगा हुआ था, डेली 100-150-200 मैयतें। मैंने जब मैं जाता हूँ अलमुंतजर से, तो मैंने इसी साल पूछा था वहां पे, मैंने पूछा था कि ये लोग सब नजफ यहीं के नजफ के रहने वाले, कहने मौलाना नजफ के नहीं है ये लोग, बल्कि मुख्तलिफ शहरों के, लेकिन हर आदमी चाहता कि इमाम अली के पास आ जाए। ये भी एक अजीब ऑनर है, और उस वो एक अलग टॉपिक होगी कि नजफ अशरफ में अगर कोई आके दफन हो जाए या नजफ अशरफ में तुम्हारी मैयत आ जाए तो कितना अजर मिलता। इसने क्या किया, तो मशहद मुकद्दस में भी वैसी आती है, अल्लाह हमको मशहद मुकद्दस की ज्यारत नसीब करे, बहुत बड़ी ज्यारत है, मेरी टॉपिक नहीं है, वन आई वुड हैव टेल के क्या ऑनर है मशहद मुकद्दस की ज्यारत का। एनी तो वो भाई को गुस्ल गफन देके जो रूटीन है मशहद मुकद्दस में ज्यारत को लेकर, आपने गौर किया या नहीं किया, अब की जाना मशहद मुकद्दस तो गौर करना, वहां पे क्या होता, अंदर जब जरीक के पास मैयत आती, सर्कल तो नहीं कर सकते, लेके जाते एक दरवाजे, एक जरीक तक लेके जाते, दूसरे दरवाजे से बाहर आ जाते। बाहर आने के बाद लाद के वो जो खुदाम होते, जो केयरटेकर्स हैं वहां के, वो लोग क्या करते, मैयत को बाहर रखते, दुआ करते, और जो कारपेट है, जो जायरीन कारपेट पे से जा रहे, वो कारपेट को उठाते, मैयत के कफन, बंदे कफन को खोलते, ऊपर से खोल के कारपेट के ऊपर जो डस्ट है वो डस्ट उस पर डालते। आप कितनी आसानी से सुनी नहीं बात आपने, दुआ करो कि वो डस्ट हमको भी मिले। क्यों डालते? अब यहां पे दो मैसेजेस है, एक जाहिर का स्टेटस कितना बड़ा, एक जाहिर का स्टेटस कितना बड़ा कि उसके पैर की धूल मैयत पे सिर्फ इसलिए डाले कि वो शिफा बन जाए, वो वसीला बने, और एक लिटरली कारपेट को ऐसा झटकते, जितनी भी गर्द है डस्ट है उसे डालते, फिर मैयत को लेकर चलाते। ये कहता है कि मैं अपने भाई के साथ मैंने यही किया दफन। वास्ता देखो, बीबी फातिमा का वास्ता, क्या बीबी का वास्ता है। उसके बाद दफन की लेके जाके दफन कर दिया। अब इसने अपने भाई के लिए जो कुछ करना था किया, दुआएं मांगते रहा, मगफिरत की दुआ करते रहा, हर चीज करते रहा, और दुआएं करते रहा, परवरदिगार ये मेरे ख्वाब में आया, मुझे पता चले मेरा भाई कैसा, इसलिए कि मैं जानता हूं कि ये कितना ये गुनाह करता था, डरता नहीं था। एक चीज और याद रखो, बीबी फातिमा की जिंदगी का एक और इंपॉर्टेंट कि गुनाह करके जिद मत करो, जिद मत करो क्या ठीक है यार चलता, ये जो सबसे बड़ी बीमारी है, इतनी बड़ी बीमारी है ये कि गुनाह करके जिद करना, क्या अरे कुछ नहीं होता, कोई गुनाह, गुनाह करने से पहले सोचो, बाद में फौरन अस्तगफार कर लो। तो ये दुआ करते रहा, यार ये मेरा भाई पता नहीं किस कैसा है। एक दिन ख्वाब में देखा कई महीनों के बाद कि इसका जो मरहूम भाई है वो ख्वाब में आया, आया भी कैसे, बहुत बड़ा एक पैलेस है, खसर है, उसके अंदर बड़ी शान से बैठा हुआ है। इसने कहा बाबा तू कैसे आ गया यहां पे, तेरे आमाल तो ऐसे नहीं थे दुनिया में, कितना बड़ा महल तुझे मिल गया मरने के बाद। इसने मोहब्बत से पूछा, तो मैं बोल रहा हूं मोहब्बत से पूछा, एंड यू आर सरप्राइज के इतना बड़ा महल मिल गया। अब सुनो उसका, अब मैं पहली मदरसे में बम्बार्डमेंट भी नहीं करना चाहता, नहीं मैं ज्यादा बड़ी बम्बार्डमेंट फर्स्ट मदरसे में नहीं करना चाहता, बट एवरीबडी नोज के बम्बार्डमेंट होता क्या है, अब मैं जब करूंगा तो लास्ट दिन तो जरूर करूंगा। एक सलात पढ़ रहे मोहम्मद वाले, यारी। यारी।
उसने कहा याद तुम यहां कैसे, हाउ कम, तेरे अमालदार से नहीं तो मैं जानता था तू मेरा भाई है। उसने कहा तू जो बोल रहा वो सच है। रू निकलने के बाद मुझे आग ने घेर लिया, मैं बहुत हाथ रोक के पड़ रहा मदीस से, पहली मदीस है और स्टार्टिंग में इब्तदा में ये बात आ गई। उसने कहा कि आग ने मुझे घेर लिया। आग क्यों घेरती है, कौन से गुनाह है, अभी रोक के बोलता, अभी नहीं बोल देता। उसने कहा आग ने मुझे घेर लिया। उसके बाद तुम लोगों ने लेके जाके मुझे गुस्ल के लिए लिटाया, मैंने सोचा कि यह पानी पड़ेगा तो यह आग बुझ जाएगी, लेकिन वो पानी आग में बदल गई और बढ़ने लग गया। मैं चीख रहा था, पुकार रहा था। उसके बाद कहा कि तुमने ला के कफन पहनाया, वो कफन भी आग का बन गया। क्यों बनता कफन आग का पता है, अगर उसका हक अदा नहीं किया गया। हर घर में या करबला में अल्लाह का कफन है, सबके पास है माशाल्लाह, रखो, बेहतरीन चीज है, बेहतरीन वसीला है। लेकिन अगर उस कफन का तुमने खुम्स नहीं दिया, हक फातिमा नहीं दिया, तो फायदा क्या हुआ कफन का। ये कम से कम ये जो अय्याम बीबी के है ना, बीबी की सीरत के उन पहलुओं को चेक करो कि कहीं मैं जो रिस्क खा रहा हूं मैं बीबी फातिमा का हक तो नहीं खा रहा। कफन कितने का है इंडिया के पैसों का, 2000 मैक्स, मैक्स मैक्स 2000 रुपीज का लेते सब, नॉट मोर देन 2000, 3000 4000। मैं 2000 की बात कर रहा, 2000 का कफन लाके अलमारी में रख लिया, लेकिन अगर उसका खुम्स अदा नहीं किया कितना बनता यार, 400 रुपए बनते, 400 थाउजेंड से थाउजेंड रुपीज हम स्पेंड कर, और उस ड्रेस को वैसी रख रहे कि जो बगैर हक जहरा दिया हुआ। सीरत जहरा का ये सबसे इंपॉर्टेंट पहलू है, जाके चेक करो अपने अपने घरों के कफन को कि दिया हुआ है या नहीं। हम लोगों को गिफ्ट भी कर रहे, बहुत अच्छी बात है गिफ्ट करना, लेकिन गिफ्ट कर रहे कौन सा कपड़ा दे रहे जो बगैर हक जहरा दिया हुआ है, हशर क्या होने वाला है। तो पहली चीज आज की रात जाके पहला मैसेज मेरा, चेक करो कि अगर नहीं दिया हुआ है तो 400 रुपए निकालो, लेकिन निकाल दो उस पैसे का। तो कम से कम जो ड्रेस ठीक है यार, पूरी जिंदगी ये जो कपड़े पहना हुआ बगैर हक दिया हुआ है इसका अजाब तो अलग, लेकिन जो असल ड्रेस पहन के अल्लाह के सामने जाओगे, इमाम अली के सामने जाओगे, बीबी जहरा के सामने जाओगे, उनका हक खा के जाओगे, तो फायदा क्या है। पहली चीज आज रातों में घरों में जाके चेक, अगर दिया हुआ है तो वेरी गुड, दिया हुआ पाक पैसा तो बहुत अच्छा है, नहीं है पाक, जितने का 1000 रुपए का है 2000 का है, 2000 पे 400 रुपए बनते, निकालो खुम्स, पता नहीं, पता नहीं कि कल सुबह में जिंदा रहेंगे, हो सकता यही कफन तुम पहनो और ये कफन फिर वो आग का बन जाए। वो कहता है कि मेरा कफन आग का बना हुआ था, क्यों बना हुआ था, मैंने हक जहरा नहीं दिया था, मैं इजी लेता था, क्या फर्क पड़ता, मैं तो बहुत बड़ा चाहने वाला हूं इमाम का, मैंने नहीं दिया था तो हुआ क्या। कहता है कि भाई कपड़ा भी आग का बन गया। मैं तड़प रहा था, चीख रहा था, तुम लोग मुझे मस्जिद मुकद्दस लेकर गए, जैसे ही हरम में एंटर हुए वो अजाब रुक गया, वो अजाब रुक गया। और जब अंदर हम पहुंचे, ताबूत उसकी जो कॉफिन था वो अंदर, रोजा तो अंदर है, जरिए मुबारक तो अंदर है। कहता है कि वो एंट्रेंस पे हर चीज रुक गई, लेकिन मुझे डर लग रहा था। जैसे ही हम एंटर हुए तो देखा कि जरी के पास मेरा मौला इमाम बैठा हुआ है। मोमिनीन कार नंबर 8229, ब्लॉक कर रही किसी को, 8229 अगर लेडीज में है तो प्लीज, या आप लोग के किसी के हैं तो जाके प्लीज हटा दें। एक सलावत पढ़े मोहम्मद वाले, आप प्लीज वक्त निकल जा रहा है। उसने कहा कि जैसे ही एंटर हुआ मैंने देखा कि गरीब इमाम जरिए मुबारक के पास बैठे हुए जो जो सलाम कर रहे उनके सलाम का जवाब ले रहे। कहता है कि मैंने पुकारा, मौला ने पलट के भी नहीं देखा, पलट के भी नहीं देखा। कहता है कि वहां पे एक बहुत बुजुर्ग
बहुत ही नूरानी चेहरे का एक शख्स खड़ा हुआ था, मैंने उसको देखा। उसको देख के कहा प्लीज मेरी मदद करो। उसने कहा मैं नहीं करूंगा मदद, तो ये करेंगे तुम्हारी। ये कहता है कि मैं बार बार पुकार रहा था, एक राउंड किया, दो राउंड किया, मैंने उनसे पूछा आप कौन है, आप तो कुछ मदद करें, आप इतने करीब खड़े हैं। कहा मैं नबी खिजर, नबी चार नबी जिंदा है, मेरी टॉपिक नहीं है लेकिन चार नबी जिंदा, यू नो डैट, दो ज़मीन के ऊपर पानी के ऊपर खिजर हैं सहरा में इलियास, और चौथे आसमान पे दो नबी है इदरीस और ईसा। तो कहा कि हम इमाम का, अच्छा खिजर नबी के बारे में है कि अल्लाह के रसूल से लेके बारहवें इमाम तक हर मासूम के पास ही आए आके सवाल। इमाम हसन अलैहिस्सलाम के वाक़े की ज़िंदगी के वाक़ियात में मिलता, अभी जब इमाम अली की शहादत हुई ये लोग इन्होंने आके पुरसा दिया, जब मौला हुसैन की शहादत हुई ये आके इन्होंने पुरसा दिया। खिजर रेगुलर विजिटर है हमारे मासूमीन के पास। तो कहा मैं खिजर, कहा आप सिफारिश करोगा मैं नहीं करता, यही बचाएंगे तुमको। कहा मैं तो पुकार रहा लेकिन इमाम तो देख रहा भी नहीं मुझे। क्यों नहीं देख रहे? गुनाह की वजह से, चेहरे की वजह से। अब मैं क्या बोलूं दोस्तों, क्या बोलूं आपसे, चेहरा वैसा था, यू नो वेरी वेल कि मेरा इशारा किधर, मेरा चेहरा ऐसा है। और इसके तीन गुना बताए गए। अब बीबी जहरा का वास्ता देखो, खाली बात वास्ते चली यहां तक आ गई। उसने कहा मेरा चेहरा ऐसा था, मौला देख ही नहीं रहे, देख ही नहीं रहे। कब यही बचा सकते और कोई नहीं। 1000 वाकयात आपको मिलेंगे गरीब इमाम के, मौला अली के रोजे के। कहता है जब थर्ड राउंड हो रहा था, अब वो आखिरी राउंड था, अगर इस वक्त मेरा मौला मुझे नहीं देखता, नहीं बचाता, फिर मैं बाहर जाता तो वही आग में रहता, और वो कब तक रहता आग में यू डोंट नो। दोस्तों को मैं कोई फेरी टेल स्टोरी नहीं सुना रहा, वास्ता देखो बीवी का क्या है। कहता है कि उसके बाद तीसरी मरतबा उस बुजुर्गवार ने कहा, उस नबी खिजर ने कहा, अगर तू ये चाहता है कि तुझे इमाम देखे, तेरी सिफारिश करे, तेरी आवाज को सुने, इमाम तो आवाज सुन रहा लेकिन तेरी आवाज सुन के तुझे लब्बैक कहे, तो उनकी दादी का वास्ता दे। तो इसने कहा कि आपको आपकी मजलूम दादी बीबी फातिमा का वास्ता, मुझे बचा लो इस वक्त। कहता है कि इमाम ऐसा पलटे, आंखों में आंसू आ गए, कहा तूने मेरी दादी के नाम से पुकारा, जब मैंने तुझे माफ कर दिया। कहा वो माफी थी जो आज मुझे स्टेटस मिला। तो मैंने क्या कहा आपसे कि सिर्फ दुनिया में नहीं है वास्ता बीबी का, इवन आखिरत में। अगर इसीलिए कहा कि कफन के ऊपर इस नाम को लिखो। ये सारी चीजें एक तरफ, सीरत जहरा पे चलना दूसरी तरफ। अगर हम बीबी जहरा की लाइफ को अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट नहीं करते तो फिर फायदा क्या है? सिर्फ जबान से बोलना नहीं। तो आपने देखा कि सिर्फ फर्जंद जहरा का दादी का वास्ता दिया तो ये उसको नजात हो गई। एक सलावत पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद। अगर हम डे टू डे लाइफ में बीबी का वास्ता दे, ये वो नाम है कि जो बगैर वजू के दे लेना। मैंने अभी जो मजलिस सूरह कौसर से शुरू किया उसकी तफसीर ही नहीं की अभी, मैंने मजलिस का आगाज सूरह कौसर से। ये सूरह दोस्तों, ये मक्की सूरह है। अब बीबी जहरा की विलादत के वक्त आया था और बीबी जहरा के लिए ये सूरह आया। अल्लाह कह रहा कि हमने तुम्हें कौसर अता किया। अब इसकी डिटेल में नहीं जाता कि कौसर क्या है, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट सूरह अपनी लाइफ में। एवरी डे अगर कोई सूरह कौसर की तिलावत करे कसरत के साथ, लाइक 18 टाइम्स करो, 36 टाइम्स पढ़ो, तो अल्लाह बे औलाद को औलाद देता। सूरह कौसर की ये बरकत है, रिस्क के दरवाजे खोलता। सबसे बड़ी चीज इस सूरह के बारे में ये है कि जो स्ट्रेस है तुम्हारा वो स्ट्रेस दूर होता सूरह कौसर की तफसील करने से। तो ये बीबी की विलादत जो हुई, अब मैं थोड़ा स्केच खींच रहा, विलादत जो हुई वो इस्लाम आने के 5 साल के बाद, 5th ईयर था मक्के में जब बीबी की विलादत होती। मेराज हुई, मेराज से जब अल्लाह का रसूल पलट के आया तो वो विलादत उसी साल विलादत होती है।
7 years या 6 years, सॉरी 8 years बीबी ने अपने बाबा के साथ गुजारे लाइफ और अपनी मां के साथ गुजारे। बीबी की लाइफ के 10 हिस्से बताता, 10 पार्ट्स, कि बीबी की लाइफ में 10, बीबी की जिंदगी को अगर डिवाइड करें तो वो 10 हिस्से क्या आते। बीबी की इबादत है, फातिमा की इबादत है, फातिमा का इल्म है, फातिमा की दुआएं हैं, फातिमा का ईसार है, सैक्रिफाइस है, फातिमा की कुर्बानी है, फातिमा का तरबियत है जो बच्चों को दी कि एक माँ कैसे तरबियत देना औलाद को। फातिमा की लाइफ का ये इंपॉर्टेंट, एक वाइफ अपने हस्बैंड के साथ कैसे रहना। आज जो आपके इश्यूज है ना, हर औरत, बॉम्बे की लड़की हो, बॉम्बे की औरत हो या दुनिया की कहीं की औरत हो, अगर बीबी जहरा की जिंदगी को देख लेना तो कभी हस्बैंड एंड वाइफ में प्रॉब्लम आ ही नहीं सकता। आज जो आपके, आपको, आप बेहतर जानते हैं मुझसे कि डे टू डे लाइफ में कितने प्रॉब्लम से आज, वो सारे प्रॉब्लम दूर हो सकते अगर वो फातिमा की लाइफ को देखे कि कितने साल बीबी ने अपने शौहर के साथ गुजारी। दुश्मन से दुश्मन, जुमले गौर से सुनो, दुश्मन से दुश्मन हिस्ट्री लिखने वालों ने यह कभी नहीं लिखा, कोई एक वर्ड नहीं है हिस्ट्री में, जबकि दुश्मनों ने 1000 रिवायतें लिखी। दुश्मन से दुश्मन हिस्ट्री लिखने वालों ने यह कभी नहीं लिखा कि अली में और फातिमा में कभी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी हुआ। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, देयर इज नथिंग रॉन्ग, कोई गलत बात नहीं है। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन किसी के साथ भी हो सकता, ये आपका ओपिनियन या मेरा ओपिनियन, डजंट मैटर, ये गुनाह नहीं है। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन गुनाह नहीं, लेकिन कभी भी दोनों में इतनी हैप्पी मैरिड लाइफ थी कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं हुआ। इसका रीजन जो दिया गया वो ये है कि जिस गोद में फातिमा पली उसी गोद में अली पल। आपसे ख्वाहिश मोमिनीन, प्लीज आगे आ जाए, प्लीज आगे आ जाए, सलावत पढ़े बाबा से बलन। एक बाबा से बलन सलावत पढ़ लें, बहुत बड़ी बात थी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। आप सोचो कि कितनी कंप्लीट लाइफ है फातिमा की, कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अपने शौहर के साथ में किया। ये बीबी की लाइफ, हस्बैंड एंड वाइफ में कैसे रहना, एक माँ बच्चों के साथ कैसे रहना, एक बेटी माँ बाप के साथ कैसे रहना, ये भी बीबी की जिंदगी। एक डॉक्टर, आज जो इश्यूज हमारे घरों में है, एक डॉक्टर एक लड़की को अपने माँ बाप के साथ कैसे रहना, लड़कियों लड़का बात एक ही, कैसे रहे। उसके बाद हाउ टू रेस किड्स, जुमला समझ रहे मेरी बात, हाउ टू रेस किड्स, ये हर घर का इश्यू है कि बच्चों को रेस कैसे करना। ये पहलू भी फातिमा ने अपनी लाइफ में बताया। अगर फातिमा की जिंदगी को देख ले तो कोई बच्चा इधर से उधर नहीं हो सकता अगर तुमने उस लाइफ को फॉलो किया कि बच्चों को रेस कैसे करना। ये बीबी ने, और जबकि हैरत की बात है, हमारे तो नॉर्मल बच्चे, प्लीज जुमला गौर से सुनो, हमारे बच्चे तो नॉर्मल है। बीबी जहरा के दो बच्चे थे, वो दोनों इमाम थे। इमाम को तरबियत की रेस करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन बीबी ने अपने दोनों बेटों को जाहिरी तौर पर, बोलो जुमले, जाहिरी तौर पे ऐसे रेस किया। तो फातिमा ने हसन और हुसैन को रेस नहीं किया, हमको मैसेज दिया कि मेरे बेटे इमाम होने के बावजूद मैं इनके लिए ऐसा कोशिश कर रही। ये एक बीबी की जिंदगी का एक पहलू कि हाउ टू रेस किड्स। ये एक एक इश्यू एक एक मजलिस से पूरी, कि एक एक चीज के ऊपर एक एक मजलिस हो सकती, लेकिन वक्त की कमी। उसके बाद जो सबसे बड़ा इश्यू है आज की लाइफ का, मदर इन लॉ डॉटर इन लॉ का, सास बहू का, नहीं है आज हमारे पास। बीबी जहरा की जिंदगी का ये पहलू नहीं है दोस्तों, अफसोस से कह रहा यार, अफसोस से कह रहा। मैं तो पूरी दुनिया देखता ना, आप तो सिर्फ बॉम्बे को देख रहे, आप सिर्फ बॉम्बे को देख रहे, अपनी कम्युनिटी को देख रहे हो, अपनी जमात को देख रहे हो,
इवन पूरे बॉम्बे को आप नहीं देख रहे, यू आर सीइंग योर ओन जमात, मैं पूरी दुनिया को देख रहा हूं। आज ये इश्यू जो सबसे बड़ा इश्यू है, किस घर में नहीं है आज ये, एक्सेप्टेबल एक्सेप्टेबल ही नहीं है, सास बहू एक्सेप्टेबल ही नहीं है, वो अपने एटीट्यूड में, वो अपने एटीट्यूड में है, पूरे दोनों ये बोल रहे कि हम कनीसे जहरा है। ये पांच दिन कम से कम सीख लो, ये गिफ्ट दे के जाओ बीबी जहरा को कि बीबी फातिमा ने 5 ईयर्स ऑलमोस्ट या 4 ईयर्स अपनी मदर इन लॉ के साथ लाइफ को गुजारा, एक सेकंड के लिए भी। फिर यहां पे रोक के बोलूं, दुश्मन हिस्ट्री लिखने वालों ने भी नहीं लिखा कभी फातिमा में और फातिमा बिनते असद में कोई प्रॉब्लम हुआ, क्यों नहीं हुआ बाबा, वाई क्यों नहीं हुआ? इसलिए नहीं हुआ कि बीबी ने उस रिश्ते की इज्जत रख ली, उस रिश्ते को एक्सप्लेन किया कि हाउ टू लीव। मैं वही तो कहता ना हूं कि कभी भी बैठ के बीबी की जिंदगी को देखना, अपनी लाइफ को देखना, शादी से पहले हर लड़की को चाहिए कि फातिमा की जिंदगी को देखे, कौन सा पहलू है, कौन सा हिस्सा है उनकी जिंदगी आज हमारी लाइफ में कि जिसको फातिमा ने पूरा नहीं किया। बाप मां के साथ कैसे रहना, शौहर के साथ कैसे रहना, बच्चों के साथ कैसे रहना, बच्चों को रेस कैसे करना, मदर इन लॉ के साथ कैसे रहना, ये सारी चीजों के साथ घर का काम कैसे करना, ये उस बीबी फातिमा उस बीबी का नाम है कि फिजा जो है वो शादी के फौरन बाद नहीं आई थी, ये मत समझो कि पहली हिजरी दूसरी हिजरी को फिजा आ गई थी, नहीं, चौथी या पांचवी हिजरी में फिजा आई, अल्लाह का रसूल घर आए, देखा बेटी को, बच्चे हो गए तो अल्लाह के रसूल ने जनाब फिजा को दिया था, कैसी अदल, ऑनेस्टी, जस्टिस, वो तो आज की लाइफ में प्रैक्टिकल नहीं, आज की लाइफ में वो प्रैक्टिकल नहीं जो फातिमा ने किया कि खुद आप सोचो जस्टिस का, इंसाफ का ये हाल है कि एक दिन खुद काम करती है, एक दिन फिजा को रेस्ट देती है, कहती आज मैं काम करूंगी। आप सोचो कि फिजा आई थी तो फिजा नहीं थी, जब फिजा आई एक नॉर्मल लेडी थी, एब्सोल्युटली नॉर्मल थी, फ्यू इयर्स में, फ्यू मंथ्स में मैं बोलू फिजा ऐसी रेज हुई कि फिजा बन गई। फिजा कोई मामूली पर्सनैलिटी का नाम है, पूरे 5 मदीसे जना पे फिजा पे पढ़ू कि उनकी लाइफ क्या थी। एक छोटी सी बात बता देता कि फिजा उस बीबी का नाम, अपने घर के दरवाजे में खड़ी हुई थी, कनीज है फातिमा की, अब वो मसूद सामने से जा रहा था, 2 या 3 साल गुजरे, वो कहता है कि फिजा एक कनीज है बिनते रसूल, बहुत खिदमत कर रहे, जन्नत तो लाजिम है तुझे। अब फिजा ने पलट के कहा, इतने दिन से रसूल की सोबत में बैठता है, अभी तक ये भी नहीं मालूम कि जन्नत वाजिब नहीं है, जन्नत लाजिम नहीं है, मैं तो जन्नत के अंदर रहती हूं, जन्नत तो वहां वो बाद में मिलेंगे, अब तो मैं जन्नत के अंदर हूं। फिजा उस बीबी का नाम है कि जिसने, गौर से सुना, जिसने अपनी लाइफ के, गौर से सुनो, फिजा उस बीबी का नाम है कि जिसने अपनी लाइफ के लास्ट 20 ईयर्स, एक एक जुमले का जिम्मेदार, व्हाट आई एम सेइंग लास्ट 20 ईयर्स ऑफ हर लाइफ सिर्फ कुरान में बात किया, सिर्फ कुरान मजीद में बात किया, जो सवाल करते थे कुरान से जवाब देती थी। दुनिया हैरान थी कि कैसे ये जवाब दे, लास्ट 20 ईयर्स ऑफ हर लाइफ बात ही नहीं किया, जो सवाल करते कुरान में, कुरान की आयत पढ़ती, ऐसा हिर्स था, खाली रटी नहीं थी कुरान, क्या बोल रहा है,
रटी नहीं थी, हिर्स नहीं किया था, सिर्फ कुरान में बात कर दी। इतनी पायस लेडी, इतनी पायस लेडी, और कोई मामूली लेडी का नाम नहीं है फिजा। वो अफ्रीका में इनके वालिद वो किंग थे वहां के, ये शहजादी थी, शहजादी थी। उसके बाद वो जमाने में जो रॉयल फैमिली के लोग होते थे उनको सिखाया जाता था कि कभी ग्राफ पैसों का नीचे आ जाए। अब मदीस के बाद नहीं पूछना वो कैसा बनाते, सिल्वर बनाती थी वो, यू नो डैट, सिल्वर सिल्वर कुछ मिला के सिल्वर बनाती थी। अब मैं बताऊं क्या क्या मिलाती थी, आप तो बोलेंगे प्लीज नो, बट आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू। तो सिल्वर बनाती थी। जब घर में फाके होने लगे तो फिजा ने सिल्वर बनाया, बना के इमाम अली को दिया और देखे कहा मौला बच्चे दो दिन से भूखे, प्लीज जाके मार्केट में बेच के कुछ पैसे ला लें। अली ने मुस्कुराया, इब्तदाई जमाना था, बिल्कुल स्टार्टिंग था, अभी फिजा समझी नहीं थी कि बीबी फातिमा इमाम अली क्या है, स्टार्टिंग जमाना आपकी लाइफ का बीबी के घर में। तो आपने मौला मुस्कुराया, मुस्कुरा के कहा फिजा ये चांदी तो मुझे दे रही कि मैं बेच के मार्केट में पैसे ला के रोटी खिलाऊँ। खरीब आ फिजा, जब खरीब आए तो मौला ने पैर की ठोकर से इशारा किया, गोल्ड की माइन नजर आई, माइन। तो आप सोचो कि इफ़ यू गेट क्लोज टू इमाम अली आप गोल्ड की माइन के करीब नहीं जा सकते, पहले हक़ फातिमा दो फिर मिलेगी गोल्ड की माइन। इफ़ यू डोंट पे द हक़ हबीबी फातिमा इमाम अली तुमको कभी गोल्ड की माइन में लेके भी नहीं जाएंगे। कहा कि हम चाहे तो एक लम्हे में ये सारी चीज़ें हमारे कब्जे में, लेकिन ये हमारा इम्तिहान है, हम दुनिया में ये करने नहीं आए। तो फिजा आप सोचो माहौल में रहकर ऐसी लाइफ को आपने चेंज किया कि एक रॉयल फैमिली की लेडी आई और जब आई तो अपनी पूरी लाइफ को बीबी के जिंदगी में गुजारा। तो ऐसी लाइफ थी, इतनी ओबीडियंट थी, इतना ईसार का जज्बा था, इतना सैक्रिफाइस का जज्बा था। फिर जुमला सुनो, इतना सैक्रिफाइस का जज्बा था, वो सर्वेंट है, वो कनीज है, सूरह दहर इसकी गवाही दे रहा कि अल्लाह का रसूल ने जब चारों के लिए सूरह दहर आया तो इमाम अली, बीबी जहरा, इमाम हसन, इमाम हुसैन तो मासूम है, उन्होंने वो रोटी दी फकीर को, मिस्कीन को, गरीब को दी, वो ठीक है। लेकिन फिजा उस माहौल में रह के ऐसे बन गई थी कि हसन और हुसैन के साथ खुद भी रोटी दी, तीन दिन भूखी रही। अल्लाह ने इस बीबी को जब कुरान में जिक्र किया, शुक्रिया अदा किया, कहा हम तेरे मशकूर हैं, फिजा उसका नाम है, थैंकफुल अल्लाह हो उसका नाम फिजा है। आज आप देखो बड़ी बड़ी हुकूमत करने वाले सब मिट गए ना, सीरिया में जाओ जिसने 150 बरस आयरन रॉड की तरह हुकूमत की, जो डायनेस्टी, उस डायनेस्टी का कोई आदमी नहीं है, किसी की ग्रेव नहीं है ना। मैं बहुत इतिहास से पढ़ू, मेरे मदीसे टेप हो रहे, वो डायनेस्टी आप समझ रहे बनी हुई है कि डायनेस्टी का कोई आदमी की आपको ग्रेव मिलती वहां पे। 1400 साल हो गए आज भी फिजा मौजूद है, क्यों मौजूद है, बिकॉज शी वर्क फॉर बीबी फातिमा। अगर तुम चाहते बॉम्बे में, इफ रियली यू वॉन्ट टू लीव, तो कुछ काम करो बीबी के लिए। तो बीबी की जिंदगी का ये पूरा पहलू, अब आप इंसान से बोलो कि ये हस्बैंड एंड वाइफ के इश्यूज, मदर इन लॉ के इश्यूज, ये सारे इश्यूज हम अगर इस मजलिसों में 5 दिन में इसको सॉल्व कर ले तो हमारे इश्यूज, हमारी लाइफ बीबी जहरा की तरफ जाएगी, कुछ तो होगा। और ये कभी मत समझो आज जो हमारे डे टू डे लाइफ का प्रॉब्लम है ना, किसकी तरफ से पता है आपको, हम बीबी से क्लोज नहीं है, शैतान से क्लोज हो रहे, हमको पता ही नहीं चल रहा। वी आर नॉट रियलाइजिंग कि हम क्लोज किससे हो रहे। आप बुरा नहीं मानना, आप बुरा नहीं मानना, हम आज क्लोज किससे, किसकी बात ज्यादा सुनते, अल्लाह की या शैतान की, आप बोलो। जब कोई गुनाह कर रहा, जब गीबत कर रहे,
جب لوگوں کے اوپر ایلیگیشنز لگا رہے ہیں، جب کوئی واجب کو خزا کر رہے تو کس کی بات سن رہے ہیں؟ اللہ کی، شیطان کی؟ اگر ہم پلیز میری بات سنو، 24 آورس کو حساب کرے، کیلکولیٹ کرے کہ کتنا آج ہم نے اللہ کی بات سنی اور کتنی شیطان کی بات سنی. میں نہیں بولتا، ہو سکتا ہے شیطان کا پلہ بڑھ جائے، ہر وہ گناہ جو کرے بیکاز آف شیطان. اور یہ مت سمجھو کہ شیطان تمہارے پاس نہیں آتا. اب آپ کو میں تاریخ کا ایک اور واقعہ سناتا ہوں. آغا خمینی نے اس واقعے کو لکھا، اللہ ان کے درجات کو بلند کرے، رہبر معظم کے. انہوں نے لکھا کہ ایران ہی کا واقعہ، زبردست، غور سے سننا، زبردست بارش ہو رہی تھی. ایک مرد مومن گھر سے چلا. کیسے چلا گھر سے؟ نماز کے لیے مسجد سے، بالکل قریب میں گھر ہے، جیسا آپ محفل مصطفیٰ کے قریب کوئی رہتا ہے. پلیز غور سے سنو کہ شیطان حملہ کیسے کرتا، ہم کتنی بات سنتے. وہ چلا، جیسے ہی چلا بارش ہو رہی تھی، بارش تھوڑی رکی اور ایک طرف پانی پڑا تھا، گندا پانی پڑا ہوا تھا. وہ اپنے آپ کو بچاتے ہوئے جا رہا تھا، وہاں سلپ ہوا، اس پانی میں گر گیا، کپڑے پورے نجس ہو گئے. اٹھا، بولا اب مسجد کیسے جاؤں گا، سیدھا گھر آیا، آ کے چینج کیا، اپنے آپ کو کلین کیا، نیا ڈریس پہنا، پھر سیدھا مسجد کی طرف چلا. پھر چل رہا تھا، بالکل نارمل چل رہا، اور بڑا ینگ تھا، بامبے کا جیسے ہینڈسم بوائز ہے نہیں، بامبے کے میرے سامنے سب بیٹھے ہوئے نہیں ہیں، شرما رہے کیا یار. لیکن ہینڈسم اسمارٹ وہی ہوتا جس کے چہرے پہ داڑھی ہوتی، یاد رکھو. جو کلین شیو ہوتا نا وہ ہینڈسم نہیں دکھتا، اسمارٹ دکھتا ہی نہیں. اب میں یہ، مجھے تو سب داڑھی والے نظر آ رہے ہیں، میں ایک بات بول رہا تم کو. تو جیسے ہی چلا، سیکنڈ ٹائم پہنچا، پھر اس پانی کے قریب پہنچا، پھر سلپ ہوا، گر گیا، پھر گندے پانی میں گر گیا، پھر اس کے کپڑے گندے ہو گئے، نجس ہو گئے. نماز کو جانا ہے. آج کا شیعہ ہوتا بولتا، یار خلی ولی، گھر آؤ، دو رکعت نماز یہیں پڑھ لو، مسجد جانا لازم ہے. میں تو، میری تو نیت تھی، اب 1000 ایکسکیوز ہمارے ذہنوں میں آتے، میری تو نیت تھی، اب میں گر گیا تو میں کیا کروں، یہ میری غلطی تو نہیں ہے، اب کون جائے پھر. دو دفعہ اس، غور سے سنو، عورت مرد سب کے لیے میسج، دو دفعہ اس کے ساتھ ایسی ہوا. تھرڈ ٹائم پھر آیا، سیکنڈ ٹائم پھر گر گیا، تھرڈ ٹائم اٹھا، اس نے کہا نہیں اب میں اور احتیاط کروں گا. اندر آیا، اپنے آپ کو پاک کیا، نیا ڈریس پہنا. اس کی بیوی بھی اتنی اچھی تھی، کچھ نہیں بول رہی تھی، کیا بول رہا نہیں، ایک لفظ، شی واز ناٹ ٹیلنگ اینی تھنگ کہ یار تم کو چلنا نہیں آتا اور یہ نہیں آتا، وائی آر یو گوئنگ ٹو ماس، یا یہیں پڑھ لو. نو نو نو، بیوی اتنی اچھی تھی، پھر بول رہا. عورت اگر دیندار ہونا تو شوہر اور بچے عبادت کریں اللہ کی. تو تھرڈ ٹائم جب چلا، پلیز غور سے سنو، تھرڈ ٹائم اس نے اپنے آپ کو کلین کیا، ڈریس پہنا، گھر سے باہر نکلا تو دیکھا کہ ایک بندہ کھڑا ہوا ہے چھتری لے کے، آپ لوگ کیا بولتے ہیں، چھاتا، امبریلا لے کے کھڑا ہوا ہے. تو اس نے اور کہا، اوکے کم وتھ می، آئی ڈراپ یو. او چھتری کے نیچے، ہم، میں صحیح بول رہا، چھتری. تو امبریلا کے نیچے آیا اور وہ سیدھا لے کر مسجد میں چھوڑا. اس نے پلٹ کے کہا، یار تھینک یو ویری مچ، انگلش میں نہیں بولا، میں بول رہا. اس نے کہا، یار آپ کا بہت بہت شکریہ کہ تو نے چھتری کھلانے سے میں بارش سے بھی بچ گیا، گرنے سے بھی بچ گیا، تو دوسرے راستے سے لے کر چلا، اس لیے کہ اتنا نیرو راستہ تھا کہ، اور میں سیدھا سیدھا آ گیا، تھینک یو. اس نے پلٹ کے کہا، مجھے کیا شکریہ ادا کر رہا، میں تو شیطان ہوں. اس نے کہا، تو شیطان ہے؟ کہا، اصل شیطان تو میں ہی ہوں، دو دفعہ تو میں ہی گرا رہا تھا تجھے، میں نے تجھے گرایا تھا کہ تو اللہ کی عبادت کرنے جاتا، خیر میں تجھے بتاتا کیسے جا رہا تھا، میں نے گرایا تجھے دو. تو اب اس نے پوچھا کہ جب دو دفعہ گرا تو تیسری دفعہ بچائے کیوں، وائی تیسری دفعہ تو نے بچائے کیوں؟ تو اس نے کہا، جب تو نے پہلی دفعہ گرا وہ تو ٹھیک تھا گر گیا، لیکن جب تیری نیت ہوئی کہ میں جا کے چینج کر کے پھر اللہ کے گھر کو جاؤں گا، تو اللہ کو تیرا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ میں نے دیکھا کہ فرشتوں نے پکار کے کہا اللہ اکبر، تو میں نے فرشتوں سے پوچھا کہ کیا بات ہے،
تو کہا اللہ کو اس کا عمل اتنا پسند آیا کہ اللہ نے صرف اس ایک عمل کے اوپر اس کے سارے گناہ معاف کر دیے. کتنی آسانی سے سن رہے نہیں, ہم نے گناہ کیے کون سے جو ہمارے معاف ہوں گے؟ نہیں, یہ ہمارا ایٹیٹیوڈ ہے نا. دوسری دفعہ گیا, جب دوسری دفعہ میں نے تجھے گرا, چل تیرے گناہ معاف ہوئے نا, دوسری دفعہ گرا اور جب تو پھر چلا نماز کے لیے تو پھر فرشتوں نے پکار اللہ اکبر اللہ اکبر. میں نے پوچھا کیوں پکار رہے؟ کہا اللہ نے اس کے عمل کی وجہ سے اس کے ماں باپ اور پورے خاندان کے گناہ معاف کر دیے. میں نے تیسری مرتبہ تجھے بچایا اس لیے کہ اگر اس وقت میں نہیں بچاتا ہو سکتا کرم پروردگار سے ساری مخلوق کو معاف کر دیتا. آپ نے ایک چیز غور کی, جو گر رہا تھا اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے ایک عمل سے کتنوں کے گناہ معاف ہوئے. کتنے؟ ابھی آپ نے غور کیا ہے بات؟ اس کے ایک عمل سے اس کو پتہ ہی نہیں کہ کتنے یہ ذریعہ بنا اتنے لوگوں کے گناہ معاف کرانے کا. لیکن یہ کیوں بنا؟ آپ نے ایک چیز غور کی, تمہارا ایک عمل تمہارے ماں باپ کو بخشوا دے گا, دوسروں کو تو چھوڑو. سب سے بڑی نیکی ہے, اسی لیے بی بی کہی کہ تم کام کو ایسا کرو کہ تم کو پتا بھی نہیں چلے, تمہاری وجہ سے ماں باپ معاف ہو جائیں, تو سب سے بڑی نعمت ہے. میں اگر ریزن بنا, ابھی جیسا میں آپ کے خبرستان میں نماز پڑھ رہا تھا, میری آپ سے پھر خواہش, میں یوتھ کو بول رہا, بڑوں کو نہیں بول رہا, جب آپ محفل مصطفیٰ کو لڑکا لڑکی عورت مرد سب, آئی ڈونٹ نو عورتوں کی سائڈ ہے یا نہیں, وہ سلام ضرور پڑھو, جا کے سیدھا سیدھا جا کے فاتحہ نہیں پڑھو, نہیں پڑھو. میں پھر بول رہا ہوں, گجراتی میں بھی لکھا ہوا ہے, عربی میں بھی, انگلش میں بھی ہے شاید, رومن انگلش میں, ہر لڑکا لڑکی کو بول رہا ہوں, تم کو ایک چانس ہے. یہ کس کی طرف سے؟ بی بی زہرا کی. یہ تحفہ ہے ہمارے پاس, اور یہ امیر المومنین سے ہمارے پاس لکھا ہوا ہے اوپر, خالہ امیر المومنین. کوئی شخص محفل مصطفیٰ آئے, ایک تم کو بلیسنگ ہے یار, بلیسنگ ہے یہاں پہ, ایک ٹوٹل بلیسنگ مل رہی تم کو اس جوہ میں. جب تم یہاں آؤ سیدھا اندر تو نہیں آتے, باہر پہلے کافی چائے پیتے نا, گوسپ کرتے تھوڑی, آپ نہیں کرتے, میں ایک بات بول رہا ہوں, تھوڑی گوسپ ہوتی باہر نا, گوسپ سے پہلے چلے جاؤ وہاں پہ, سیدھا انٹر اور سیدھا وہاں وہ سائڈ پہ جاؤ, جا کے پہلے وہ سلام پڑھو, ایک سیکنڈ کا, ایک منٹ کا, ناٹ ایون ون منٹ. آپ سوچو اتنی دور سے آپ ٹریول کر کے آ رہے, ایک منٹ نکالو. کیوں نکالو؟ میں اس واقعے کی وجہ سے پڑھ رہا ہوں. جا کے سلام اس لیے پڑھو کہ تم نے کہا سلام علیکم یا اہل لا الہ الا اللہ, تم نے سٹارٹ کیا خالی. اللہ نے تمہارے زندہ ماں باپ ہو یا مردہ ماں باپ, اسی وقت ان کے سارے گناہ معاف کر دیتا. آپ سوچو کہ تم کو, اور تمہارے بھی یہ نہیں ہے, اس لیے کہ آپ یہ بھی بولیں گے ہم کو کیا فائدہ, فائدہ ہم کو بھی ہے. بعض روایتوں میں 25 سال ہے, 25 ایئرس تمہارے ماں باپ کے اور تمہارے 25 ایئرس کے گناہ معاف ہوتے. تو آپ سوچو جب آ رہے محفل مصطفیٰ ہو گیا, کوئی خبرستان میں جا رہے, پہلا کام یہ کرنا کہ جا کے یہ سلام پڑھنا, سلام پڑھ کے اپنے ماں باپ کی مغفرت کروانا. آپ ماں باپ کی اگر مغفرت تم نے کروا لی تو تم یقین کرو یہ رات تمہاری رحمت کی ہو گئی, کل کا دن تمہارے رحمت کا ہو گیا, اس لیے کہ ماں باپ کے گناہ معاف ہوں گے, وہ تمہارے حق میں دعا کریں گے, اور ماں باپ کی دعا دنیا میں رہو یا آخرت میں رہو پوری ہوتی ہے. کوشش ہے کرو, ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد. تو بی بی زہرا کی زندگی کا آپ نے غور کیا کہ کیسے اللہ معاف کرتا اور شیطان کیسے حملہ کرتا. تو کوشش یہ کرو کہ جب بھی کوئی ایسا عمل کرنے سے
जिंदगी में बीवी का यही दर्श कि अपने लिए मत रहो, अपने लिए मत जिंदा रहो, अपने लिए तो सभी जिंदा रहते, दूसरों के लिए जिंदा रहो। जो फातिमा की जिंदगी का इंपॉर्टेंट पहलू है, आज तो मैंने एक इंट्रोडक्शन किया खाली, कल से डिटेल में जाऊंगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह कि इंपॉर्टेंट लाइफ बीबी की जो जिंदगी थी रसूल के साथ, बीबी खतीजा के साथ, बीबी फातिमा बिनते असद के साथ, इमाम अली के साथ, इमाम हसन इमाम हुसैन के साथ, बेटियों के साथ, वो लाइफ कैसी थी। और उसके बाद ये वो बीबी ये जिंदगी गुजारने के बाद रसूल की आंख बंद हुई, आंख बंद होने के जो 75 डेज की जिंदगी, वो तो अजीब जिंदगी है। जिस अंदाज से फातिमा ने प्रोपोगेशन किया है इस्लाम का, दोस्तों हम एक सेकंड नहीं करते, एक सेकंड नहीं करते। मैं ये नहीं बोल रहा कि बॉम्बे में मार्केट में निकलो, आई एम नॉट टेलिंग यू दैट। कितना वाजिब है, आई एम नॉट टेलिंग यू कि बॉम्बे के मार्केट में जाके तुम प्रोपोगेशन करो। हर शिया की जिम्मेदारी औरत मर्द की कि ये बीबी जहरा के सीरत के, बीबी जहरा की जिंदगी का वो इश्यू, वो पहलू है, हम उनकी जिंदगी में बैठे। हर लड़का, हर मां, हर बाप अपने घर से शुरू करे। आज के दौर में मार्केट में जाने की जरूरत नहीं, आज के दौर में लोगों को जाके बाहर बोलने की जरूरत नहीं। आज अगर हर घर में हर मां और हर बाप, हर हस्बैंड और हर वाइफ, वो घर से अगर प्रोपोगेशन शुरू करे, सीरत जहरा पे अमल करे, जब भी कोई बात करो सोचो ये बात जो मैं कर रही या जो बात मैं कर रहा, ये बात से बीबी खुश होंगी या बीबी नाराज होंगी। समझ में आई बात? जो मैं घर में बैठ के डाइनिंग टेबल पे बात कर रहा, हस्बैंड एंड वाइफ को बोल रहा, शौहर बीवी को बोल रहा, तो ये देखोगे ये जो मैं बात कर रहा, ये जो मेरा डिस्कशन है, क्या ये डिस्कशन से मेरी बीबी राजी होगी? ये सीरत जहरा है दोस्तों। अफसोस, वेरी वेरी सैड टू से दिस, कितने घरों में, कितने घरों में हम कितनी आसानी से लाइफ गुजारो। आप किसी को भी पूछो, डू यू लव बीबी जहरा, डू यू लव इमाम अली, ऑफ कोर्स मुझसे बड़ा तो कोई चाहने वाला ही नहीं है मौला से। मैं अपने दिल में सोच रहा हूं, कोई बोलता कि नहीं मैं थोड़ा चाहता मौला को, नो, मैं ये समझ रहा कि मैं सबसे ज्यादा चाहने वाला। तुम अंडरस्टैंड कर रहे, रियलाइज कर रहे ये बात कि सिर्फ जबान से बोलने से वो सीरत पे अमल हो रहा? अगर एक ही चीज आज आखिरी बात बोल के मजलिस खत्म कर रहा, घर के माहौल को सही कर लो जैसा बीबी जहरा चाहती थी वो माहौल। कोई अमल करो, इवन एक वर्ड, जुमले सुनो, एक जुमला तुम्हारी जबान से निकले तो ये सोचो कि ये जुमले से बीबी राजी होगी या बीबी नाराज होगी। किसी को हर्ट तो नहीं कर रहा ये जुमला, किसी को हर्ट तो नहीं करेगा, मैं किसी के ताल्लुक से तो नहीं बात कर रहा, किसी के इमेज को मैं बात करके मेरा एक जुमला, सामने वाले का इमेज अगर यहां है तो मेरा एक जुमले से वो इमेज नीचे तो नहीं आ रहा। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोला मैं, ये बात, मेरे एक सेंटेंस से अगर मैं चाहूं किसी के इमेज को खराब करूं, घर की बात कर रहा, घर की बात कर रहा, अगर मैं ये कर रहा कि मैं घर में किसी से बैठ के बात कर रहा और वो पूछेंगे वो कैसे, वो कैसे, वो कैसे, अरे वो ऐसा, एक जुमला बोला मैंने, इजी लेके बोला, एक इजी लेके। और ये औरतों में वेरी कॉमन, मर्दों में भी कॉमन है। मैंने बताया अरे यार वो तो ऐसा है, सामने वाले को मालूम ही नहीं, हराम है। उस दिन के सारे अमल तुम्हारे चलेंगे, ये नॉट गोइंग। और आप इजी मत लो कि चले गए तो क्या फर्क पड़ता, नो, चले गए तो फर्क क्या पड़ता, खत्म हो जाओगे, खत्म हो जाओगे। अगर ये चीजें, अगर आज की मजलिस के बाद ये चीज की एहतियात कर ले तो मैं अपनी मजलिस में कामयाब हो गया। एक घर में भी अगर हो जाए ये कोशिश करो। बस एक घंटे की मजलिस होगी, बीबी जहरा की खुशी के लिए एक बावाज बुलंद सलावत पढ़ लो, बाकी बातें कल इंशाल्लाह। एक घंटे से ज्यादा मुझे पढ़ना नहीं है।
اور اس مظلوم بی بی کے جیسے اپنی پوری زندگی کو ٹورز اسلام کو بچا لیا یار. شی از اے سیویئر آف اسلام, سیویئر آف اسلام کا نام بی بی زہرا. ایسی سیویئر تھی کہ اگر اس وقت فاطمہ نہیں ہوتی تو اسلام ایک سٹیج پہ ختم ہو جاتا. انشاءاللہ بی بی کی جو لائف رسول کے بعد کی ہے وہ پرسوں شب شہادت کی مجلس میں پڑھوں گا. کوشش کروں گا کہ وہ سرمن کے کچھ حصہ پیش کروں جو امپورٹنٹ ترین سرمن ہے بی بی کا, اور وہ کیس جو بی بی نے پہلا اسلام کا کیس تھا وہ کورٹ کے اندر, کورٹ کے اندر اسلامک کورٹ میں پہلا کیس تھا جو بی بی زہرا نے پیش کیا تھا. اور عجیب بات یہ ہے کیس بھی بی بی زہرا کا تھا, وکیل بھی بی بی زہرا تھی, وہ اپنا کیس خود لڑ رہی تھی. وہ انشاءاللہ پرسوں کی مجلس میں, جو 75 ڈیز کی آپ کی لائف ہے نا اس لائف میں زہرا نے ایثار کیسے کیا, سیکریفائس کیسا تھا بی بی کا. دوستو میں افسوس سے کہہ رہا, افسوس سے کہہ رہا, 1% سیکریفائس ہمارے پاس نہیں. جس دن سیکریفائس آئے گا تمہارے پاس اس وقت تم اسلام کو ریئلی فالو کرو گے. بس آپ اس سے اندازہ لگا لو کہ رسول کی بیٹی ہے, ایک بیٹی ہے, اسلام آنے کے بعد, پھر سے سنو, اسلام آنے کے بعد, رسول کی زندگی شروع ہونے کے بعد, اسلام کا قانون نافذ ہونے کے بعد, میں اتنی باتیں بتا رہا ہوں, یہ پہلی یتیمہ ہے جس کو رونے نے دیا. آپ نے آسانی سے سنا یہ جملہ, یہ پہلی یتیم ہے جس کو باپ کا ماتم کرنے نہیں دیا. اللہ کا رسول کہتا کہ یتیم بچوں کے سامنے اپنے بچوں کو پیار مت کرو. کیوں مت کرو؟ ان کو ان کا باپ یاد آئے گا, یتیمی یاد آئے گی. تم اپنے بچوں کو پیار نہیں کرنا. مولا حسین نے بھی یہی کہا, ہر امام نے یہی کہا, رسول کی سیرت, رسول کا حکم. یہ پہلی یتیمہ ہے کہ آپ امیجن کریں, امیجن کریں, آج کسی مذہب میں, کوئی ریلیجن میں, دنیا میں کہیں چلے جاؤ, اگر کسی کے گھر میں کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوتا ہے تو محلے کے لوگ سارے جمع ہو جاتے ہیں, سارے جمع ہو کر بیٹی کے قریب جا کے باپ کا پرسہ دیتے ہیں, سارے محلے والے جمع ہوتے ہیں. فاطمہ اس مظلومہ کا نام ہے, مظلومہ کا نام ہے کہ کسی نے آ کے پرسہ نہیں دیا, بلکہ یہ کہا کہ ابو الحسن فاطمہ سے کہو دن میں روئے یا رات میں روئے. آپ کی آوازیں بلند ہو گئی. دوستو تکلف سے نہیں رونا, تکلف سے نہیں رونا, اس بی بی پہ تم گریا کر رہے جس کو رونے نہیں دیا تھا. تو علی نے کیا کیا, مدینے کا پہلا, اس زمین کے اوپر, اس زمین کے اوپر پہلا امام بارگاہ بنا, عزا خانہ بنا, حسینیہ بنا, جیسا یہ امام بارگاہ ہے نا, پوری زمین پہ پہلا امام بارگاہ جو مدینہ منورہ میں بنانے والا معصوم امام, اس میں بیٹھ کے رونے والے معصوم, مدینہ میں پہلا امام بارگاہ بنا جس کو بیت الحزن کہتے. بی بی زہرا دونوں بچوں کو لے کے صبح جاتی تھی اور باپ کا ماتم کر کے شام میں آتی تھی, لیکن ظالموں نے اس حسینیہ کو بھی باقی نہیں رکھا, جہاں بیٹھ کے فاطمہ روتی تھی اس کو بھی توڑ دیا. یہ بی بی زہرا کی لائف کا وہ حصہ ہے. شہادت تو میں انشاءاللہ پرسوں کی مجلس میں پڑھوں گا. جب بی بی زہرا کا وقت آیا اور رونے نہیں دیا تو فاطمہ نے خبر رسول کو دیکھ کر کہا, بابا آپ کے بعد وہ مصائب پڑ گئے بابا, کہ اگر دنوں پہ پڑتے تو تاریک راتوں میں اندھیروں میں بدل جاتے ہیں,
دوستوں یہ فاطمہ کا وہ مرثیہ ہے کہ جو زمین اور آسمان پر سوائے فاطمہ کے اور کوئی جان نہیں سکتا کہ بی بی زہرا پہ کیا مصیبت گزر گئی. آپ اس سے اندازہ لگاؤ کہ 18 سال کا سن ہے, 18 ایئرز اولڈ, فاطمہ نارمل لڑکی کی طرح نہیں چل رہی تھی. دروازہ گننے کے بعد فاطمہ ہاتھ میں لکڑی آ گئی. دوستو اسا کون لیتا ہے, ضعیف لوگ لیتے. بی بی زہرا کے ہاتھ میں اسا تھی. ایک ایک قدم آگے بڑھاتی. اور بعض روایتوں میں تو یہاں تک ہے کہ صرف اسا نہیں تھی بلکہ ایک ہاتھ کمر پہ رہتا تھا. آپ سمجھے کمر پہ کیوں رہتا تھا؟ فاطمہ کی ساری ربس ٹوٹ گئی تھی, بی بی کی پھسلیاں ٹوٹ گئی تھی. میں نے کتنی آسانی سے بول دیا, بی بی کی ربس ٹوٹ گئی تھی. اب اس کا آپ کو بتاؤں کیا ہوا, جب بی بی کو غسل دیا گیا, کفن پہنایا, غور سے سنو, تڑپ کے رو گے, جب غسل و کفن دیا گیا اور بی بی کی میت تیار ہوئی اور امام علی نے کنیزوں سے کہا کہ سلام کرو, فضا اور اسماء نے آ کے سلام کیا, اس کے بعد علی نے زینب اور ام کلثوم کو بلایا, 4-5 سال کا سن ہے بیٹیوں کا, سر پیٹتے ہوئے جناب زینب اور بی بی ام کلثوم ماں کی میت پہ آئی, روتے ہوئے ماں کی میت کو کفن میں دیکھا تو زینب نے تڑپ کے امام علی سے ایک جملہ بولا جس کو مرزا دبیر نے اپنے مرثیے کا ایک مصرع ہے. آپ تڑپ کے لوگ, وہ ایک مصرع نہیں ہے, پورا مرثیہ ہے. بی بی نے جیسی ماں کی میت کو دیکھا, روتے ہوئے علی کو دیکھا, دیکھ کے کہا اما کا میرا ہاتھ تو سیدھا کرو بابا. بی بی زینب کہتی ہے اما کا میرا ہاتھ تو سیدھا کرو بابا. شہادت کے بعد بھی فاطمہ کا ہاتھ, مولا آباد رکھے, بی بی تمہارے پرسے کو قبول کرے, بی بی تمہارے پرسے کو قبول کرے. دوستو بی بی زینب نے اپنے آپ کو ماں کی میت پہ گرایا, تڑپ کے رو رہی تھی. چاہنے والے باپ نے بیٹی یتیم بچی کو ہٹایا. 4-5 سال کا سن ہے, یہ مدینہ ہے. مدینے میں جب زینب 4-5 سال کی ماں کی میت پہ لپٹ کے رو رہی تب چاہنے والے باپ نے محبت سے ہٹایا. یہ دنیا کا دستور ہے کہ جب بچہ باپ کی یا ماں کی میت سے لپٹ کے روتے تو چاہنے والے بڑی محبت سے ہٹاتے. لیکن میں کیا کروں, کربلا میں ایک 4 سال کی یتیم تھی جو اپنے باپ کے پامال لاشے سے لپٹی تھی, شمٹ تازیانے مار رہا تھا, سکینہ باپ کی میت پہ کے سامنے تڑپ رہی تھی اور کہہ رہی تھی بابا میں یتیم ہو گئی. بابا وہ مدینہ کی یتیم تھی, یہ کربلا کی یتیم. فاطمہ کا دروازہ جلایا گیا, سکینہ کا پیراہن جلایا گیا. پروردگار میری شہزادی کے مصائب کا واسطہ, ان آوازوں پہ اپنی رحمت کو نازل فرما. سمیل کے آمین بولو. پروردگار یہ مجلس بی بی زہرا کی بارگاہ میں قبول ہو جائے, یہ مجلس ہم سب کے لیے بخشش کا سہارا بن جائے, سیرت بی بی زہرا پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار میری شہزادی کے نام پہ ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے, ہمارے سارے مرحومین کو یہاں محفل مصطفیٰ میں, آرام باغ, رحمت آباد اور دنیا بھر میں جان جا میرا مولا کا چاہنے والا آرام کر رہا. بی بی زہرا کے نام پہ ان کے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے, ہر خبر پہ اپنی رحمت کو نازل فرما. اللہ جنت البقیع, جنت المولا, جناب حمزہ اور اہل بیت کی خبروں پہ سایہ کر دے. یہ دعا اپنی نمازوں میں کم از کم یہ جتنے دن بی بی کے تم شہادت کے گزار رہنا, یہ دعا ضرور کرو کہ جنت البقیع کی تعمیر ہو جائے. دوستو اندازہ لگاؤ کہ کیا حال ہے اس وقت جنت البقیع کا. ابھی ہم جا کے آ رہے, ایک منٹ نہیں ٹھہر سکتے, ایک منٹ.
हम कितने आराम से हैं यहाँ पे, एयर कंडीशन में आराम से हैं। प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा मैं आपसे, अपनी हर दुआ में, हर दुआ में जन्नतुल बकी का नाम ले। ये बीबी जहरा की खुशी मिलेगी, रजा तुमको हासिल होगी। टुमारो यू कैन से टू योर इमाम कि मैंने आपकी दादी की लहद के लिए दुआ की थी। अल्लाह जन्नतुल बकी, जन्नतुल मौला, जनाब हमजा और अहले बैत की खबरों पे साया कर दे। अल्लाह सीरिया में सैदानियों के रोजों की हिफाजत फरमा। परवरदिगार फरजंद जहरा इमाम जमाना को सलामत रख। मेरे मौला की सलामती के सदक़े में जिनके माँ बाप जिंदा हैं उन्हें सलामत रख, जिनके माँ बाप मर गए अल्लाह उनकी खबरों में रहमतों को नाजिल फरमाए। अल्लाह जिन लोगों ने इन मजालिस के निखात में हिस्सा लिया, अल्लाह उनके मरहूमीन के दर्जात को बुलंद फरमाए, उनके रिस्क के दरवाजे खोल दे। जो जो बीमार हैं उनको सेहत कामिला अता फरमा, जो बीमारियाँ जिस्मों में उसको दूर कर दे, हर आने वाली बीमारी से महफूज रख। परवरदिगार किसी का मोहताज मत बना सिवाय तेरे और मोहम्मद और आले मोहम्मद के। जो बिजनेस कर रहे हैं अल्लाह उनके रिस्क में बरकत अदा फरमा। परवरदिगार जो डेप्स में अल्लाह उनके डेप्स को दूर कर दे, रिस्क की हिफाजत फरमा। बीबी जहरा के नाम पे रिस्क की हिफाजत फरमा। इमाम के जहूर में ताजील फरमा। हम सबको इमाम के नासिरों में शुमार फरमा। एक सूरह फातिहा पढ़कर महफिल मुस्तफ़ा आरामबाग रहमतबाद और दुनिया में जहाँ जहाँ लोग हैं और जिन जिन लोगों ने इन मजालिस के निखात में हिस्सा लिया उनके मरहूमीन, अपने अपने सारे मरहूमीन, जिसकी भी पहली रात है उसके लिए सूरह फातिहा।